ऊपर तो आ गया पानी को। हाँ हाँ, ये भी गिरेगा। अरे जो भी दिल्ली कर्नाटक सफर कर रहा ना है भाई, 1-2 हफ्ते तक रोड नहीं खुलने वाला। पूरा हाईवे खत्म हो गया कमेड़ा में। ये देखो वो भी टूटने वाला है। ये है हाईवे, वो नीचे चले गया है, रोड रह गया वहाँ। अभी बहुत टूट